दोस्तों हमारी ये किट मोटर की शाफ्ट है, ये 6 इंची की है, इसमें 5.5 इंची भी आती है। ये हमको मिल जाएगी 16 रुपये की। इसके साथ में जो बस लगता है ये हमें मिल जाएगा 9 रुपये का सेट, मतलब एक हमें जो ये बस है ये पड़ जाएगा 4.5 रुपये का। इसके बाद दोस्तों आती है हमारी बुलेट मोटर की शाफ्ट, और ये मिल जाएगी हमें 9 रुपये की। और इसमें एक एपी की शाफ्ट आती है, ये भी हमें 9 रुपये की मिलती है। दोस्तों बुलेट मोटर की शाफ्ट में ये चूड़ियाँ होती हैं और सादा शाफ्ट में ये चूड़ियाँ नहीं होती। दोस्तों इसके एपी मोटर का बस हमारा ये रखा हुआ है, ये मिल जाएगा दोस्तों हमें दिल्ली में। इसका रेट 2.5 रुपये है, कहीं कहीं 2.25 या 3.25 का भी मिल जाता है। दोस्तों इसके बाद आता है हमारा ये फाइबर कूलर का रेगुलेटर, जो कि इसमें 4 लेग रहते हैं। कहीं इसको मकड़ी रेगुलेटर बोलते हैं, कहीं इसको केकड़ा रेगुलेटर बोलते हैं। इसके बाद आता है हमारा ये रेड वाला स्विच, ये हमें मिल जाएगा 3.5 रुपये का। और इसके बाद आता है दोस्तों हमारा एपी शाफ्ट का गैप वाशर, ये मिल जाएगा हमें 50 पैसे का। और इसके बाद आता है हमारा बड़ा वाला गैप वाशर, जो कि हमें मिल जाएगा 60 पैसे का। दोस्तों ये बहुत ही सस्ता मिलता है। इसके बाद आती है हमारी रिपेट, जो कि हमें बस ठोकते समय इसका उपयोग रहता है। ये हमें मिल जाएगी 380 रुपया केजी के हिसाब से। दोस्तों इसको आप अगर 100 ग्राम भी लेते हैं तो आपका पूरा सीजन आराम से निकल जाएगा। दोस्तों इसके बाद आता है हमारा ये स्टड, ये 150 रुपये किलो के हिसाब से आता है। दोस्तों वैसे आप नक्शे लेंगे तो 3 से 4 रुपये का एक आपको मिल जाएगा। दोस्तों इसके साथ में ये डिबरियाँ आती हैं, ये भी हमें केजी के हिसाब से ही आती हैं, 150 रुपये किलो के हिसाब से आती हैं। ये हमें केजी के हिसाब से लेनी पड़ती हैं। इसके बाद आता है दोस्तों हमारा ये फैन क्लैंप, आप देख सकते हैं। इसमें ज़रूर अलग अलग बहुत सी वैरायटियाँ आती हैं। दोस्तों ये 10.5, 11.5, 12.5, अच्छे से अच्छा 15 से 16 रुपये में आपको मिल जाएगा। दोस्तों इसके बाद आता है हमारा छोटा वाला गैप वाशर, ये भी आपको वज़न के हिसाब से लेना पड़ता है। ये आता है 800 रुपये किलो, 80 रुपये का। हमें 100 ग्राम ले लें तो हमारा पूरा सीजन आराम से निकल जाएगा। इसके बाद आता है सेम, इसका भी वही रेट होने वाला है दोस्तों, ये 80 रुपये का 100 ग्राम। दोस्तों इसके बाद आता है हमारा बेरिंग 6201 और 6202, ये हमें 6201 मिल जाएगा 22 रुपये का, और 23 रुपये का मिल जाएगा हमें 6202। दोस्तों ये 48 रुपये का सेट हमें मिल जाता है। इसके बाद आता है दोस्तों हमारा ये एपी मोटर का नंदा, ये हमें 20 पैसे का आराम से मिल जाएगा। इसके बाद आता है दोस्तों हमारा बड़ी मोटर का नंदा, ये भी हमें उसी रेट में 1-2 पैसे का अंतर आता है, ये मिल जाएगा। इसके बाद दोस्तों हमें ये पंप है हमारा, ये थोड़ा लो क्वालिटी में है। दोस्तों ये मिल जाएगा आपको 75 रुपये का। और इसके बाद आता है हमारे जिग्मा का पंप, ये 30 वाट का है। दोस्तों इसका रेट आपको 95 रुपये मिलेगा। दोस्तों यह पंप कॉपर में रहता है, इसको आप देख सकते हैं, इसमें बेहतरीन क्वालिटी है। दोस्तों इसके बाद दोस्तों आता है हमारा ये मिक्सी की लेफ़्ट राइट चक्री, आप देख सकते हैं, ये मिल जाएगी हमें 4 रुपये से 6 रुपये के बीच में। इसमें क्वालिटी बाई क्वालिटी बहुत सारी क्वालिटियाँ इसमें आती हैं। दोस्तों ये और दोस्तों इसके बाद आता है हमारा कूलर का रेगुलेटर, जो कि हमारे सिंगल स्पीड मोटर में ये लगता है। दोस्तों इस प्रकार से आपको मिल जाएगा, रेगुलेटर मिल जाएगा आपको 60 रुपये का। बहुत ही बढ़िया क्वालिटी है दोस्तों इसकी। इसके बाद आता है दोस्तों हमारा ये मिक्सी का कटर, ये आपको मिल जाएगा 12 रुपये का। और इसके बाद आती है हमारी मिक्सी का नीचे लगता है जो ऑटो स्विच लगता है, ये आपको मिल जाएगा 7 रुपये का। दोस्तों इसके बाद आती है हमारी कूलर की ये मेन लीड, इसमें भी 2-3 प्रकार की वैरायटियाँ रहती हैं। दोस्तों ये हमें 35 रुपये से 55-80 रुपये में मिल जाती है। दोस्तों मेरे पास है ये 55 रुपये वाली, क्योंकि इसमें कॉपर का 0.75 का वायर है। इसके बाद आता है दोस्तों हमारा 22 सीसी कॉपर है, ये हमें मिल जाएगा 220 रुपये का। इसके बाद आता है हमारा दोस्तों ये 1840, ये भी सीसी कॉपर है, ये आपको मिल जाएगा 270 रुपये का।
इसके बाद आता है हमारा दोस्तों ये फैन कनेक्शन वायर जो कि फुल कॉपर रहता है। ये हमें मिलेगा 350 रुपये का फुल 90 मीटर में। इसमें कॉपर की क्वालिटी बहुत ही शानदार होती है दोस्तों। इसके बाद आती है हमारी कैपेसिटर की रेंज जो कि आप देख सकते हैं। ये रखी कैपेसिटर, इसमें सबसे पहले आता है हमारा 2.5 MFD का कैपेसिटर। ये मिल जाएगा हमें 14 रुपये का। इसके बाद आता है हमारा 3.25 का कैपेसिटर, ये हमें 15 रुपये का मिल जाएगा। और इसके बाद आता है हमारा 4 MFD का कैपेसिटर, ये हमें 22 रुपये का मिल जाएगा। इसके बाद दोस्तों आता है हमारा 6 MFD का कैपेसिटर जो कि आपको मिल जाएगा 30 रुपये का। दोस्तों अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम इसी प्रकार की वीडियो डालते रहते हैं। थैंक यू दोस्तों।